तो भाई तुम्हारा भाई एक और नया मजेदार कुरकुरे लेके आ चुका है जिसका नाम है वॉच एंड बैंड। ओ भाई साहब बहुत बढ़िया। वो ये टोटोस कंपनी का है। जल्दी इसको फाड़ लेते हैं। ओ भाई जब तक के मैं फाड़ रहा हूँ तब तक के भाई सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब कोई नहीं कर रहा, वीडियो देख रहा है। ओ भाई साहब क्या मज़ेदार चीज़ खुल चुकी है। ओ भाई ये हैंड फ्री खुल चुकी है भाई। हमको यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक का सामान बनाना था उस पर। और यहाँ पे हैंड फ्री खुल चुकी है, बहुत बढ़िया वाली है। और एक और कुछ नकली चीज़ें इसको अपन को नहीं देखना, बहुत बढ़िया चीज़ खुली है। सब्सक्राइब